दोस्तों, क्या आप भी केजरीवाल की तरह खांसी से परेशान हैं? तो बनाइए अपने घर पे खांसी की रामबाण औषधि। कब से है रुके आके बादल इन आँखों पे, उस रोज रिहा होंगे जिस दिन तुम आओगे। छा जाए खामोशी दुनिया के सवालों पे, सब दर्द जुबा होंगे जिस दिन तुम आओगे।